वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। सो गाइज़, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप अच्छे से होंगे। सो गाइज़, आज का हमारा वीडियो है थंडरबर्ड X350 पे। तो गाइज़, आपके सामने है ये बाइक और इसको प्रॉब्लम ये है कि जब ये रोड पर चलती है तो इसके टैंक से एक आवाज़ आती है। मैं आपको चेक करके बताता हूँ। ये तो गाइस, इसमें ये आवाज़ आ रही है, तो इसको मैं टैंक को रिमूव करके आपको दिखाता हूँ किस चीज़ की आवाज़ है। बने रहे वीडियो में, आज का वीडियो बहुत ख़ास है। तो ये रॉयल एनफील्ड का बहुत ही अच्छा बाइक है, पर ये डिसकंटिन्यू हो चुका है और ये मेरे पास सर्विस के लिए आया है। जैसे कि मैंने इसकी सीट को रिमूव कर लिया है, अब मैं इसका टैंक रिमूव करके आपको दिखाता हूँ। इसके दो नट मैंने खोल लिए और ये खुल गया टैंक। और टैंक के नीचे से पहले आपको फ्यूल पाइप निकाल लेना है। उसके बाद ये साइड पे एक फ्यूल इंडिकेशन वायर होगी गाइस, ये वाली, इसे आपको खोल लेना है बिल्कुल ईज़िली। और ये टैंक बिल्कुल हमारा खुल चुका है। ये रहा इसका फ्यूल टैंक। तो गाइस, इसमें के ये पाइप कटे हुए हैं और यहाँ से ये ब्लॉक यहाँ से बंद किया है। वो देखेंगे इसको खोलकर। तो गाइस, सबसे पहले इसका सारा का सारा पेट्रोल हम निकाल लेते हैं इस टॉप में। तो गाइस, पेट्रोल सारा निकल चुका है। टैंक में साइड पे रख देता हूँ। तो आप देख सकते हैं पेट्रोल एकदम साफ़ है और इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं है। ये सारा का सारा पेट्रोल हम डाल लेते हैं। गाइस, एक बोतल ये पेट्रोल इनका निकला है, ये फुल हो गई है। और ये भी पूरी फुल हो चुकी है, बस थोड़ी सी कम है। ये पेट्रोल इनका निकला है और बाकी ये कुछ कचरा है पेट्रोल का। तो ये वाला पेट्रोल हम थोड़ा सा इसको नहीं डालेंगे, इसमें कचरा है। और ये दो बोतल्स को हम साइड पे रखते हैं। लगभग ये पेट्रोल है 3 लीटर की ये बोतल है। ये देखिए, इस पे आप लिखा हुआ है। और ये भी 3 लीटर। जैसे कि फ्रेंड्स, आपके सामने रहा ये फ्यूल टैंक। तो इसमें ये प्रॉब्लम आती है जब आप पेट्रोल डलवाते समय पेट्रोल पंप की नोज़ल को इसमें डलवाते हैं, तो वो पेट्रोल वाला क्या करता है कि वो नोज़ल को यहाँ डाल के ऐसे टेढ़ा करता है, जिसकी वजह से वो अंदर एक रॉड लगी है, वो बेंड हो जाती है। ये देखो आवाज़ आ रही होगी आपको। वो रॉड टूट जाती है। जो एक होल आपको ये दिख रहा होगा, ये भी बंद कर दिया गया है और ये वाला खुला है, सॉरी। और इसी वजह से इसमें ये प्रॉब्लम है। ये वाली इसकी ब्लॉक की है और ये दो पाइप्स भी इसकी कट आउट कर दी हैं। ये क्यों की? तो फाइनली गाइस, मैंने इसके टैंक को जो खन की आवाज़ थी उसको ठीक कर दिया है। जो इसमें टूटा हुआ रॉड था, आप देख सकते हैं, इस रॉड को बिल्कुल सीधा कर दिया है। और नीचे से भी आपको दिखा देता हूँ एक बार। आई होप कि आपको दिख रहा होगा। वो देख सकते हैं आप गाइस, ये रॉड इसका टूटा हुआ था, जिसे मैंने बिल्कुल सीधा कर लिया है। यहाँ बहुत दिक्कत है दिखाने में गाइस, बहुत टफ है ये काम। तो इसे मैंने सीधा कर लिया है। इसका पिकअप थोड़ा कम हो गया, उसे भी हम करेंगे सेट।
सो गाइस इसकी एक वाटर ड्रेनेज की पाइप ब्लॉक है और एक बिल्कुल सही है। गैरेज बना हुआ है और क्या बन रहा है इसका सेटिंग कर रहा हूँ, हो गई है बस टैंक भी फिट करना। और सुनाओ ओह आगे वीडियो में। तो गाइस टैंक बिल्कुल रेडी है, अब इसको करते हैं हम फिट। इसलिए मैंने ये जुगाड़ बनाया, आप कुछ में कर सकते हो। तो फाइनली अब हम आपको इसका मीटर ऑन करके बता देते हैं। मीटर पर 3:07 हो चुके हैं और इसका सर्विस इंडिकेटर भी चला गया है। सो गाइस मेरा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, गुड बाय।